अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यहाँ पर आपको बड़ी खबर से आगाह करूँगा। इस्लामाबाद और गिरदुनवा के इलाकों में चंद घंटों के दौरान 100 मिलीमीटर से ज़ायद तूफ़ानी बारिश के सबब मुख्तलिफ नशेबी इलाके ज़ेर आब आ चुके हैं और शहर को सैलाबी सूरत हाल का सामना है। वीडियो में आप देख सकते हैं सूरत हाल काफ़ी ख़राब है, इसलिए शहरियों से एहतियात की अपील की जाती है। हाँ बस भाई रेला इतना तेज है। ए देखो नहीं गई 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 जी जी थोड़ा मेहरबानी करो। एसी चालू है और ये एसी वगैरह ले गए, शॉर्ट सर्किट ना आ जाए। बंद कर लो भाई जी जी, ऊपर सीढ़ी पे आ जाए, पानी में बिल्कुल शॉर्ट सर्किट ना